So students, I have given you a worksheet and I have told you that you will try to solve it. Now we shall discuss the solution of that worksheet. Okay? Neha's alarm clock. So I have given you a small story. There are 3 passages in the story, and I have told you read the following story and answer the questions that follow. This story was about a small girl, Alice, who is 7 years old. She bought a alarm clock from a toy store, but the clock was very small. So she was very angry with the toy store owner and she threw it in the bush. And after she threw it, a turtle got the alarm clock, and he also found that it was small for him. And then he went to his friend's house. Who was that friend? That was a squirrel, and he gifted the watch to the squirrel. And after giving her watch, squirrel also found that the watch was too small for her also. So she threw the alarm clock into trash bin, and from the trash bin next morning an earthworm got it, but earthworm also found it small. So he threw it again and threw it again in the grass, and from the grass a group of ants found the alarm clock. It was just right for them because the ant is very small, so and clock was also very small. So they got the alarm clock and they were very happy. They were very happy after getting that alarm clock. So at last, who got the alarm? Yes, the ants. The group of ants got the alarm clock. Let us discuss the questions from it. What did Alice buy? So my first question was कि Alice ने क्या खरीदा? What did Alice buy? So answer of this question is given in the first line. You will see. One day she bought a small alarm clock. क्या खरीदा था Alice ने? She bought a small alarm clock. So all the answers you will find in the passage. आपको सारे आंसर्स पैसेज में मिल जाएंगे. So ये वाला जो हाईलाइट हो रहा है यहाँ पर, शी बॉट अ स्मॉल अलार्म क्लॉक इन अ टॉय स्टोर. आप इसको इसके आंसर में इसी चीज़ को मेंशन करेंगे कि उसने कहाँ से खरीदा था. शी बॉट अ अलार्म फ्रॉम द टॉय स्टोर. सो दिस वाज सेकंड क्वेश्चन. व्हाई डिड शी थ्रू शी हैड बॉट? उसने क्यों फेंक दिया था जो उसने खरीदा था? सो यू विल गेट द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इन द सेकंड लाइन. She found the alarm clock was very small, क्योंकि alarm clock बहुत small थी, उसकी यूज की नहीं थी. That's why she threw it. Okay, that's why she threw. This is the answer of second question. And who did the turtle give the gift? Turtle ने किसको gift दिया था? You will find that after the turtle finished the water, he gave the small alarm clock to the squirrel. तो बस आपको इतना ही मेंशन करना है that he gave the alarm clock to the squirrel. So this is the answer of your third question. All of you will also try to find out the answers of a passage after reading. Where did squirrel throw the gift? Squirrel ने कहाँ पर throw कर दिया था? So I have told you also, this little squirrel threw the alarm clock into a trash bin. उसने trash bin में फेंक दिया था alarm clock को, है ना? So this is the answer of your fourth question. Who was finally benefited by what Alice had bought? Last में finally किसको मिली थी alarm clock? किसको benefit हुआ था उसका? We'll find in the last passage. Then a group of ants came out to play. They were excited to have found the alarm clock. It means what you will write in the answer? You will write here ants were
finally benefited by what Alice had bought. ओके यहाँ पर क्वेश्चन में वॉज लगा है क्योंकि यहाँ पर कोई सिंगुलर या प्लूरल का पता नहीं है, लेकिन जब आपको पता है ग्रुप ऑफ एंड्स तो प्लूरल होता है, तो यहाँ पर वॉज की जगह वर आ जाएगा. ग्रुप ऑफ एंड्स वर फाइनली बेनिफिटेड बाय व्हाट एलिस हैड बॉट. सो दीज आर द क्वेश्चंस आई हैव आस्क्ड यू. So first was, what did Alice buy? Very simple, I have told you. Alice bought an alarm clock. Why did she throw what she had bought? She threw it because it was very small. Who did the turtle give the gift? Turtle gave the gift to the squirrel. Next is, where did the squirrel throw the gift? So answer of this is, the squirrel threw the gift into a trash bin. Next is, who was benefited finally by what Alice had bought? So answer is, the ants were benefited finally by what Alice had bought. So I have given you these fill-ups. Fill in the blanks using was and were. So the place where the single person is given, you will write was, and where plural means ज़्यादा लोगों की बात हो रही है तो आप वहाँ वर लगाएंगे. तो राम क्या है? सिंगल है ना. काउज क्या है? प्लूरल, ज़्यादा होती हैं. काउ होगी तो सिंगल, काउज होगा तो प्लूरल. टॉयज भी क्या है? प्लूरल. फ्रॉक क्या है? सिंगुलर है. मार्केट भी सिंगुलर है. चिल्ड्रन मीन्स बच्चे, तो ये भी क्या हो गया? प्लूरल. फ्लावर्स क्या होता है? प्लूरल. सो जहाँ सिंगल है वहाँ पे वॉज लगेगा, जहाँ प्लूरल है वहाँ पर वर लगाएंगे. जैसे राम के आगे वॉज लग गया क्योंकि सिंगल है. फ्रॉक के आगे वॉज लगेगा. मार्केट वॉज क्लोज. ओके, ये सारे सिंगल है. और काउज वर, टॉयज वर, चिल्ड्रन वर, फ्लावर्स वर. सो इन सब के आगे क्या लगा है? वर लगा है, बिकॉज ये सारे क्या है? प्लूरल. Then I have given you this paragraph. In this paragraph some fill-ups are given to you. You have to fill those blanks. So look at the picture below and complete the following paragraph. You will need these words. So first word I have given you is pulled out, inside, called out, behind and under. Pulled out means बाहर खींचना, inside means अंदर, called out means बुलाना, behind means पीछे, अंडर मीन्स नीचे. सो आई लुक्ड डैश अ डोर. सो इस गर्ल के बारे में पैसेज गिवन है, तो आई लुक्ड वेयर शी इज लुकिंग बिहाइंड, यानी डोर के पीछे देख रही है. आई लुक्ड बिहाइंड अ डोर. आई लुक्ड, यहाँ पर ये गर्ल कहाँ देख रही है? कबर्ड के अंदर. सो आई लुक्ड इनसाइड अ कबर्ड. यहाँ पर आपको गर्ल दिख रही है, यहाँ पर कहाँ पर है वो? शी इज अंडर द बेड. सो आई लुक्ड अंडर अ बेड. आई कुड नॉट फाइंड इट एनीवेयर. मुझे वो कहीं नहीं मिला. मैंने डोर के पीछे भी देखा, कबर्ड के अंदर भी देखा एंड बेड के नीचे भी देखा. बिहाइंड द डोर, इनसाइड द कबर्ड एंड अंडर अ बेड. देन आई कॉल्ड आउट शेरू. कॉल्ड आउट मीन्स बुलाना. तो मैंने किसको बुलाया? शेरू को. शेरू माई डॉग केम रनिंग टू मी. आई आस्क हिम टू लुक फॉर माई बुक. शेरू को मैंने बोला कि मेरी बुक ढूंढो. ही पुल्ड आउट अनदर बुक फ्रॉम माई बैग. उसने मेरे बुक से दूसरी बुक पुल्ड आउट की, खींची बाहर. ठीक है. सो दिस वर द वर्ड्स दैट यू हैव टू फील. सो नेक्स्ट इज, हेयर इज अ वर्ड क्लॉक. राइट डाउन द अदर वर्ड्स रिलेटेड टू द क्लॉक. आपको पिक्चर गिवन थी और उससे रिलेटेड वर्ड्स लिखने थे. क्लॉक से का साउंड पूछा गया, तो दैट इज ट्रिंग. यू कैन राइट टिकटॉक ऑल्सो. साउंड इज ट्रिंग. क्लॉक का अनदर वर्ड यानी क्लॉक को और क्या कहते हैं? तो दैट इज वॉच. क्लॉक की पिक्चर ड्रॉ करनी थी यहाँ पर, तो यू कैन ड्रॉ क्लॉक वर्ड इन योर लैंग्वेज. आपकी लैंग्वेज में क्लॉक को क्या कहते हैं? घड़ी. नेम डिफरेंट पार्ट्स एंड टाइम्स. आपको बताने थे क्लॉक के डिफरेंट पार्ट. तो आपको पता है क्लॉक का ये जो वाला पार्ट होता है, ये पूरा पार्ट, दैट इज कॉल्ड डायल. सेकंड हैंड, जो सेकंड की सुई घूमती है,
उसको कहते हैं सेकंड हैंड. मिनट हैंड, जो मिनट की सुई होती है, जो मिनट को इंडिकेट करती है. हार हैंड यानी जो हार्स को इंडिकेट करती है. मेक अ सेंटेंस. देयर इज अ क्लॉक ऑन द वॉल. वॉल में क्या है? एक क्लॉक है. here is word meaning. Now write down the words related to it. Word morning. Morning word is given. Morning से related आपको कुछ words लेने थे, तो I have written sunrise, birds, sun, dawn, good morning, daytime. You can write other words too. Then is write 5 more qualities of your friend you love the most. आपको अपने फ्रेंड्स की जो जो क्वालिटी पसंद है आप उसके बारे में लिखोगे. I have written about my friend and you will write about your friend. So I have written honesty, look, simplicity, smile and personality. Then is write the appropriate form of the adjective in the bracket. आपको appropriate form लिखनी है. जहाँ पर दो चीज़ों का comparison होगा वहाँ पर एडजेक्टिव की सेकंड डिग्री आएगी. जहाँ पर तीन चीज़ों का कंपैरिजन मतलब दो से ज़्यादा का कंपैरिजन होगा वहाँ पर एडजेक्टिव की थर्ड डिग्री आएगी. और नॉर्मल सेंटेंस में जहाँ पर कोई कंपैरिजन नहीं है वहाँ पर फर्स्ट डिग्री आएगी. सो द टाउन इज़ जस्ट एज डैश एज ऑफ माई नेटिव. तो यहाँ पर कोई कंपैरिजन नहीं है तो यहाँ पर ओनली फर्स्ट डिग्री यानी लार्ज आएगा. द रोड वॉज डैश देन वी हैड एक्सपेक्टेड. जितना हमने एक्सपेक्ट किया था रोड उससे क्या है? बड़ी है. तो यहाँ पर कंपैरिजन है. जहाँ पर देन लगा होता है वहाँ पर कंपैरिजन ही होता है. तो आप यहाँ देन वर्ड से भी आपको क्लियर हो जाएगा कि जहाँ जहाँ देन आएगा वहाँ पर एडजेक्टिव की सेकंड डिग्री आएगी. तो यहाँ पर आएगा लॉन्गर. द रोड वॉज लॉन्गर देन वी हैड एक्सपेक्टेड. द गर्ल इज़ वेरी इंटेलिजेंट बिकॉज देयर इज़ नो कंपेरिजन. एज सुन एज दे अंडरस्टूड द सेकेंड बुक वॉज मोर बोरिंग देन द फर्स्ट वन. यहाँ पे भी देन यूज हुआ है और फर्स्ट वन के साथ कंपैरिजन है तो मोर बोरिंग. द शॉप इज़ फार्दर देन द स्कूल. स्कूल से ज़्यादा शॉप फार है. वेंटस्पिल्स इज़ फारदेस्ट टाउन इन लतीवा आई हैव बीन टू. लतीवा में वेंटस्पिल जो है सबसे दूर टाउन है तो सबसे दूर है इसका मतलब फारदेस्ट थर्ड डिग्री आएगी. टीम इज़ मोर इंटेलिजेंट देन पैट. टीम इज़. सो पैट से और टीम का कंपैरिजन है तो मोर इंटेलिजेंट यानी सेकंड डिग्री आएगी. द हीट इज़ लेस हार्मफुल देन कोल्ड. यहाँ गिवन है तो हमें कुछ और नहीं लिखना साथ में डिग्री. आपको सिंपल फर्स्ट डिग्री लगानी है. इट इज़ लेस हार्मफुल. देयर इज दिस सॉन्ग इज द मोस्ट ब्यूटीफुल वन इन द वर्ल्ड. पूरे वर्ड में की बात है तो वर्ड के लिए क्या आएगा? मोस्ट ब्यूटीफुल. और द भी लगाएंगे क्योंकि जहाँ पर थर्ड डिग्री आती है वहाँ पर द साथ में लगता है. दे आर एज स्टबन एज डंकीज. वो डंकी के जैसे स्टबन है. यहाँ पर डंकी से उनकी सिमिलैरिटी बताई जा रही है, कंपैरिजन नहीं हो रहा है तो यहाँ पर भी फर्स्ट डिग्री आएगी स्टबन. द वेदर टुडे इज वर्स दैन द वेदर येस्टरडे. बैड की क्या डिग्रीज होती हैं? बैड, वर्स, वर्स्ट. यहाँ पे भी येस्टरडे के वेदर से आज के वेदर का कंपैरिजन है तो यहाँ पर सेकंड डिग्री आएगी. बैड, वर्स, वर्स्ट में से क्या आएगा? वर्स. द स्टोरी वॉज मोस्ट एक्साइटिंग वन. स्टोरी क्या थी? बहुत एक्साइटिंग थी. सो सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग थी तो यहाँ पर मोस्ट एक्साइटिंग लिखेंगे. दे वर लेस टायर्ड देन वी. हमसे, वी से और दे से इन दोनों का कंपैरिजन है वी एंड दे का. तो और लेस ऑलरेडी गिवन है तो यहाँ पर हमें कुछ और लगाने की ज़रूरत नहीं है. ओनली टायर्ड लिखेंगे हम. यहाँ पर कोई और डिग्री नहीं आएगी बिकॉज ऑलरेडी लेस गिवन है. जब लेस या मोर ऑलरेडी गिवन होता है तो यू नीड नॉट टू राइट एनीथिंग. जॉर्ज बुट बॉट अ न्यूअर कार देन ही कुड एवर इमेजिन. देन अगेन यूज हुआ है तो जितना उसने इमेजिन किया था उसकी कार उससे न्यूअर है. द मार्क्स इज बेटर देन आई एक्सपेक्टेड. सो मार्क्स क्या है? पहले जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे बेटर हैं. दे आर वेरी अपसेट विद द रिजल्ट. नो कंपैरिजन सो ओनली अपसेट आएगा. शी इज़ मोर पोलाइट देन मी. अपने मी एंड शी का कंपैरिजन है तो मोर पोलाइट सेकंड डिग्री. द बॉय इज़ द फास्टेस्ट रनर ऑफ ऑल. बॉय सब में से फास्ट है तो सबके साथ कंपैरिजन है तो फास्टेस्ट. इट इज़ एज प्लेजेंट एज अ ग्रीटिंग कार्ड. जैसा ग्रीटिंग कार्ड प्लेजेंट होता है वैसा ही प्लेजेंट है ये. तो यहाँ पर कोई कंपैरिजन नहीं है, सिमिलैरिटी है तो ओनली फर्स्ट डिग्री.
द मूवी वॉज मोर इंटरेस्टिंग, मूवी क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग थी, देन द बुक, बुक के साथ कंपैरिजन हुआ है तो मोर इंटरेस्टिंग. So these were the pillars of adjectives. So the letter I have given you, I have told you that these are jumbled and you have to make them right, and these hints were given to you. First word is KIDN, so its hint was considerate and gentle. So considerate and gentle कौन होता है, who is kind. सेकंड का आपको हिंट गिवन है, ऑरेंज कोटिंग ऑन आयरन सरफेस, दैट इज रस्ट, मतलब जो जंग लग जाता है, जंग को क्या कहते हैं, रस्ट. ऑरेंज कोटिंग ऑन आयरन सरफेस. शार्क, शार्क का आपको कैसे पता लगा, ए बिग फिश विद अ फिन ऑन इट्स बैक. स्लीप, स्लीप कैसे, वी डू दिस एट नाइट. फिफ्थ, द म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट दैट कीप्स द बीट, दैट इज ड्रम. स्मूथ और ग्लोसी, स्मूथ और ग्लोसी क्या होता है, लेग्स. देन इज अ सब्सटेंस यूज फॉर वॉशिंग, सोप. अ कंटेनर फॉर सर्विंग फूड, दैट इज डिश. द कोल्ड सीजन बिटवीन फॉल एंड स्प्रिंग, दैट इज विंटर. एन एनिमल विद एंटलर्स, डियर. सो दिस वर द फिलप्स, jumbled, and I have done correction of it, and you will also do correction after looking at it.